खेड़ मित्रों मैं हूं अंकित सिंह इंडिया प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं आज हम रूपावटी गांव में कुड़वा के नजदीक राजकोट डिस्ट्रिक्ट दि में एक दूधी का प्लॉट देखने के लिए आए हैं साथ में हमारे डिस्ट्रीब्यूटर जय बजरंग गुरु ट्रेडर्स रसिक भाई यहाँ पे उपस्थित हैं और यहाँ के जो प्रगतिशील खेड़ हैं वो भी उपस्थित हैं तो इन्होंने कौन सी दूधी यहाँ पे लगाई है कौन से महीने में लगाई है अभी तक इनका क्या एक्सपीरियंस रहा इस दूधी को लेकर तो इनके जुबानी हम सब जानते हैं जी नमस्कार नमस्कार अपना शुभ नाम नवगण भाई सन्ना भाई नवगण भाई सन्ना भाई बराबर आपको गांव रूपावटी मोरबी वाको वाकानेर तालुका जिला मोरबी और नियर सराउंडिंग राजकोट गुजरात बरोबर तो आज आपने ये प्लॉट ऊपर खड़े है यहाँ पे आपने दूधी लगा रखी है कौन सी कंपनी की कौन सी दूधी लगाई है आपने दूधी ना बियारण ना नाम हार्निस आपने नंगू शीर्ष की हार्निस दूधी लगाई है यहाँ पे बरोबर तो आपने कई महीना में इसका भावतर किया था यहाँ पे महीना में पांच तारीख को बवातर किया था यानी कि आज के दिवस में ये जो दूधी का प्लॉट है लगभग पचास दिवस का है पचास से बावन दिवस दो का बरोबर तो आ, सबसे पहले नगोन भाई आप ये बताइए कि ये दूधी आपको पहली बार आपने कब इसका उतार किया था पहली बार का पंद्रह मन उतरता दिवस में चालीस पिस्तालीस आप गुजराती में जय परफेक्ट बोलो परिस्तालीस दिवस में पंद्रह मन दूधी उतारी पिस्तालीस दिवस में पहली बार पंद्रह मन आपने उतार किया बरोबर आज जो है तारीख से सत्ताविस तारीख और नवा महीना दो हजार पच्चीस आज सुधी तक लगभग पचास से बावन दिवस में अपना प्लॉट होता है तो आज दिन तक आपने कितनी बार इसका उतार किया चार दिन चार बार चार बार आपने उतार कर दिया है तो हर बार उतार करने के बाद भी कड़ी मित्र देख सकते है क्या रीते इनके वाड़ी से ही दूधी हमने ढूंढ के निकाला है बरोबर तो अभी तक आपने चार बार उतार कर दिया लगभग कितना किलो का उतार कर दिया होगा हजार बारह सौ पंद्रह सौ के जी बारह सौ पंद्रह सौ में बारह सौ पंद्रह सौ किलो अभी तक आपने इसका उतार कर दिया बरोबर तो दस, आपने कितना बावत्तर किया है यहाँ पे दूधी का डोड बीघा का, का। डोड बीघा ना बहुत किया है त्रन पैकेट त्रन पैकेट ना डोड बीघा में आपने यहाँ पे बहुत किया है तो ये दूधी आपने आवर से आवतर किया था बरबर, कैसी लगी आपके बहुत बहुत अच्छी लगी।, लगी। इसमें अच्छा क्या लगता है जो जो आपको अच्छा लगता है वो हकीकत बताओ दूधी लंबाई मारी था बहुत जाडी नापे थे बहुत हारी था हमने तो दर वर्षे वह वेराइटी बहुत सारी लगी

अभ्यारण्य ना हरनीस बराबर तो चलिए जो नगो का जो है एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा तो साथ में यहाँ पे और भी हमारे अन्य खेड़ मित्र भी उपस्थित है? है हरी हरी है है क्या हरी लगता है इसमें अच्छा क्या लगता है कलर शाइन लंबाई मोटाई जड़ाई एक हर एक हर की नीचे से ऊपर तक किसकी जड़ाई होती है बोरबर इसकी लंबाई नी बात करें तो लगभग एक से सवा फुट सवा फुट का होता है यानी गुटका टाइप ना बढ़िया परफेक्ट

અને ખેડૂતે આપણને એમ કીધું કે આ દૂધી તમે આપેલી છે બહુ સારી છે અને સારું ઉત્પાદન મળે છે એટલે અમે આજે પ્લોટ ઉપર વિઝિટ કરીને આજે ખેડૂતની ફિલ્ડ ઉપર આપણે મિટિંગ કરેલું છે તો આ દૂધી છેલ્લા બે વર્ષથી આવે છે એક પણ કમ્પ્લેન આવેલી નથી ખેડૂતભાઈઓને અને આજે આપણે લાઈવ પ્લોટ ઉપર મેં પણ ફર્સ્ટ ટાઈમ વિઝિટ કરેલી છે પ્લોટની અને ઘણા બધા આપણે બીજી કંપનીની વેરાયટી પણ જોયેલી છે અને આજે ખેડૂતો સામેથી આપણને આ વેરાયટી નું ચાલીસ દિવસે ચાલુ થાય ચાલુ દિવસે મિત્રો આ દૂધી એને ચાલીસ દિવસે દસ દિવસ વેલી બીજી વેરાયટી કરતા ચાલુ થઇ ગયું અને એના કરતા તમને બીજી વાવતા એના કરતા ઉત્પાદન વધારે સારું સારું તો તમે દૂધી કેટલા વર્ષોથી લગાવો હું દૂધી આથી વીસ વર્ષ સુધીથી વાવું છું મિત્રો આ જે રોપાવટી ગામ છે આ ગામની અંદર લગભગ આજુબાજુ ડેમ વિસ્તાર છે અને છેલ્લા વીસ વર્ષથી આ દૂધીનું વ્યા વેલાવાળા શાકભાજીનું મોટા પ્રમાણમાં દૂધીનું વાવેતર કરી રહ્યા છે વીસ વર્ષથી આ અને તમે વીસ વર્ષની અંદર જે અત્યાર સુધી દૂધી લગાવો છો અલગ અલગ ઘણી વેરાયટીઓ લગાવેલી હશે તો આ વેરાયટીમાં તમને આ વેરાયટીમાં રોગમાં ફારું છે

એનું આપણે લાઈવ નિદર્શન પ્લોટ આ વિડિયો મારફતે આપણે બીજા ખેડૂતોને પણ આપણે ભલામણ કરીશું કે નોંઘુ સીડની હાર્નિશ લગાવીને વધુ અને સારું ઉત્પાદન મેળવજો થેન્ક યુ